निके पाजी सिर्फ मैडम ली है। ठीक है मिलते हैं फिर। ओए हाबी सीरत, हाबी सीरत, वो आ तो दोनों एक को जेने उनकी करा आ सज्जे हत वाला सीरत पर जाई ने जेडी पाजी नु देनु क्या आ खब्बे हत वाला सीरत पर जाई नु देना। नहीं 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 आ वाला जेडी पाजी नु आ सीरत पर जाई नु यार बोल के तो जानदा याद रखियो की करा अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो 80-90 पूरे 100 हाँ आ सीरत पर जाई नु देना। यार मैं तो बोंदल गया हुन की करा सीरत पर जाई जेडी पाजी की करा एक कम करदा ना खोल के वेखदा। ना निके ना ये चंगी गल नहीं है मित्रा बिन पूछे किसी दी चिट्ठी पढ़ना ना पाप हुंदा है पर मैं हुन की करा मैनू ये नहीं समझ आ रहा कि सीरत परजाई नू केड़ी चिट्ठी देनी है ते जेडी पाजी नू केड़ी देनी है हुन की करा जे मैं उल्ट फुल्ट फड़ाया है ना तो फिर यब खड़ा हो जाना। ओए रब्बा तू भी किन्ना है कब्बा बुद्धू बनाउन नू तेनू सिर्फ मैं ही सी लब्बा। अनिके हाँ जी आ की है ओ अपना सीरत पाजी मतलब अपना सीरत पर जाई की बोली जा रहा है अपना कुछ नहीं जी मैं बस हुने आया है अब मिट्टी जी एक मिनट निके पर ओ माय रब्बा एदे च ते मेरी भैन सीरत दा नाम लिखे ते तू मेरे तो ही लुको रहे आ ना उनू मैं आपे दे दांगी तू एक काम कर जाके ना मेरे वास्ते ब्लैक कॉफी लेके आ। मिंटी जी कॉफी तो मैं लेके आ जाऊंगा ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਨਾ ਹੱਥ ਜੋੜਦਾ ਪਲੀਜ਼ ਇੱਕ ਲੈਟਰ ਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਜੇ ਡੀ ਪਾਜੀ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਆਉਣੀ ਆ ਇੱਕ ਸੀਰਤ ਭਰਜਾਈ ਨੂੰ ਪਲੀਜ਼ ਦੇ ਦਿਓ ਹੈਂ ਹੱਥ ਜੋੜਦਾ ਪਲੀਜ਼ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੀ ਲਿਖਿਆ ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਡੀ ਜੀਜੂ ਤੇ ਸੀਰਤ ਨੂੰ ਹੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੋਰੀ ਨਿੱਕੇ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਬੁਰਾ ਤੇ ਗਲਤ ਬੋਲਿਆ ਅਸਲ 'ਚ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਗੁੱਸਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤੇ ਸੀ ਪਰ ਉਹ ਸਾਰਾ ਗੁੱਸਾ ਨਾ ਨਿੱਕੇ ਤੇਰੇ 'ਤੇ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਤੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੈਨੂੰ ਕਦੀ ਵੀ ਬੁਰਾ ਬੋਲਿਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਤੇ ਤੂੰ ਨਾ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈ ਆ ਨਾ ਮੈਂ ਸੀਰਤ ਤੇ ਜੇਡੀ ਜੀਜੂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਾਂਗੀ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਮੰਨਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੋ ਵੀ ਗਲਤ ਕੀਤਾ ਨਾ ਉਹ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦੇ ਬਿਕਾਵੇ 'ਚ ਆ ਕੇ ਕੀਤਾ ਹੁਣ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੀਰਤ ਨੇ ਵੀ ਮਾਫ਼ ਕਰਤਾ ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਹਜੇ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਸੌਂ ਆ ਚਿੱਠੀ ਨਾ ਮੈਂ ਸੀਰਤ ਤੇ ਜੇਡੀ ਜੀਜੂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾ ਆਪ ਦੇਖ ਕੇ ਆਵਾਂਗੀ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਪੰਗਾ ਪਾ ਕੇ ਖੜੀ ਹੋ ਗਈ ਨਿੱਕੇ ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਕਿਉਂ ਲੈਣਾ ਪਿਆ ਮੈਂ ਆਪੇ ਨਾ ਸੀਰਤ ਤੇ ਜੇਡੀ ਜੀਜੂ ਨਾ ਦੋਨੋਂ ਚਿੱਠੀਆਂ ਦੇਖ ਕੇ ਆਵਾਂਗੀ ਤੂੰ ਟੈਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲੈ ਪੱਕਾ ਨਾ ਹਾਂ ਆ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਜੇਡੀ ਪਾਜੀ ਦੀ ਹੈ ਤੇ ਆ ਵਾਲੀ ਸੀਰਤ ਪਰ ਜਾਈ ਦੀ ਹਾਂ ਦੇ ਦਿਓ ਹਾਂ Divorce papers? Oh my rabba! आ तो ठंडे शरबत वर्गियां चिट्ठियां ने पढ़ूगा जेडी जीजू ते ठंड मिलोगी मेनू एदे च की है ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਹੀ ਪੈਰਾਂ 'ਚ ਨਾ ਬਟੇਰਾ ਜਾਣਾ ਜੋ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਉਹੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਬਈ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਿਨਾਂ ਪਿੱਤੇ ਹੀ ਨਾ ਨਸ਼ਾ ਪੈ ਜਾਣਾ ਬਈ ਆ ਨਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਕੰਮ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਅਤੇ ਆ ਨਾ ਜੀਜੂ ਕੋ ਪਹੁੰਚਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਮੈਂ ਰੱਬਾ ਜੇ ਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ
तो कोई पूछूगा। इन्हां नूं ना चक लैनी है। छोले भटूरे की ना रेसिपी देखती हूं नेट तो। रेसिपी नहीं, मम्मी नूं ही फोन लगा लैनी। हेलो, सत श्री अकाल मम्मी जी। सत श्री अकाल धीए। होर मम्मी जी की हाल चाल है? पापा जी किवें ने? सब चढ़दी कला च है। तू सुना, घर परिवार सब ठीक ठाक है ना? कि मम्मी जी नूं सारी गल मैं हुणे दस दियां? नहीं नहीं, हले नहीं। मैं इन्हां दा मूड खराब नहीं करना चाहती। मैं पिंड जाके ही सारा कुछ समझावांगी, इसलिए सिर्फ इस टाइम मैं इन्हां तों रेसिपी पुछ लैंदी हाँ। की गल सीरत, किधर गवाच गई? नहीं नहीं मम्मी जी, किधरे नहीं गवाची। ਉਹ ਨਾ ਮੈਂ ਦਰਅਸਲ ਤਾਂ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਛੋਲੇ ਭਟੂਰੇ ਦੀ ਰੈਸਿਪੀ ਪੁੱਛਣੀ ਸੀ। ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਬਣਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੇ ਜਿੰਨੇ ਵਧੀਆ ਨਹੀਂ ਨਾ ਬਣਦੇ। ਦਰਅਸਲ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਨਾ ਛੋਲੇ ਭਟੂਰੇ ਜਿਹੜੀ ਲਈ ਬਣਾ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਪਸੰਦ ਹੈ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਮਾਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵੇ, ਲੈ ਧੀਏ, ਐਸੇ 'ਚ ਕੋਈ ਮੰਤਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ? ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਬਣਾਓ ਨਾ, ਪੂਰੀ ਰੀਝ ਨਾਲ ਬਣਾਓ ਤੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਤੇ ਸੱਚੇ ਨੀਅਤ ਨਾਲ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਵਾਦ ਬਣਦੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਧੀਏ, ਸਮਝ ਗਈ ਨਾ? ਠੀਕ ਹੈ ਮੰਮੀ ਜੀ, ਚੰਗਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਫੋਨ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਖੜੇ ਰਹੇ ਨਾ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਤੁਸੀਂ ਬਸ ਇੰਨਾ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਬਾਹਰ ਜਾਓ, ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੋ ਤੇ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਖਾਣਾ ਖਾਓ। ਇੱਕ ਮਿੰਟ, ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ, ਮੰਮੀ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣਗੇ, ਟਿੱਕਾ ਵੀ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਕੀ ਸੋਚਣਗੇ ਉਹ। ਤੁਸੀਂ ਪਲੀਜ਼ ਜਾਓ। ਲੈ ਤਾਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਆ ਜਾਣ ਦਿਓ। ਮੈਂ ਕਿਹੜਾ ਕੁਝ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਦੁਬਾਰਾ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੰਮੀ ਜੀ, ਆ ਗਈ ਕਿੱਥੇ? ਝੂਠੀ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੇਖ, ਮੈਂ ਬਦਲਾ ਲੈ ਕੇ ਰਵਾਂਗਾ। ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਇੱਥੋਂ। ਆ ਗਈ ਕਿੱਥੇ ਤੂੰ? ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੇਖ, ਹੁਣ ਤੂੰ ਵੇਖ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਦਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ। ਜਿਹੜੀ ਜਿਹੜੀ ਪਲੀਜ਼ ਪਲੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ। ਛੇੜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਪਿਆਰ ਨਾ ਬਹੁਤ ਮਿਸ ਕਰਾਂਗੀ। ਚਾਹੇ ਸਾਡੀ ਕੰਟੈਕਟ ਮੈਰਿਜ ਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਤੁਹਾਡਾ ਇਹ ਵਿਛੋੜਾ ਨਾ ਬਹੁਤ ਦੁਖਦਾਈ ਰਹੇਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰਹਿ ਸਕਦੀ, ਪਰ ਤੁਹਾਡੀ ਭਲਾਈ ਦੇ ਲਈ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨੂੰ ਵਧੀਆ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕੀਮਤ ਚੁਕਾਉਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਸਭ ਕੁਝ ਵਾਰਨ ਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸੱਚੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮੰਗਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਇਹ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਕੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਸ਼ਮਾ ਨੂੰ ਜਗਦੇ ਰੱਖਣਾ। ਬਸ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਾਂਗੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਲਾਵਾਂ ਲਈਆਂ ਸੀ ਨਾ, ਉਸੇ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ ਤੇਰਾ ਰੰਗ ਚੜਿਆ ਸੀ, ਜੋ ਅੱਜ ਵੀ ਚੜਿਆ ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਚੜਿਆ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਨੀ ਮਿੰਟੀਏ, ਤੂੰ ਕੀ ਦੰਦੀਆਂ ਕੱਢੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਤੈਨੂੰ ਕੀ ਲੱਭ ਗਿਆ? ਮੇਰਾ ਇੱਥੇ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੋਇਆ ਪਿਆ, ਇਹ ਸੋਚ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਸੋਚ ਸੋਚ ਕੇ ਇੰਨੀ ਐਸ਼ੋ ਆਰਾਮ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੇ ਨਸੀਬ ਹੋਏਗੀ? ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਦਿੱਲੀ ਬੈਠੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਹੁਣ ਬਣੂਗਾ ਕੀ? ਓਹ ਸ਼ਨੂ ਆਂਟੀ, ਮੰਨਿਆ, ਅੱਜ ਜੋ ਵੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੋ ਰਿਹਾ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਨਾ ਸਾਡਾ ਮਾਸਾ ਵੀ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਸ਼ਨੂ ਆਂਟੀ, ਮਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਇਹ ਡਰਾਮਾ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਤੱਕ ਨਾ ਕਰਨਾ ਹੀ ਪੈਣਾ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਸੀਰਤ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣ ਲਈ। ਬਾਕੀ ਨਾ ਸਭ ਕੁਝ ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਤੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਬਰ ਹੈ,
पर जिदे करके आ सब कुछ हो रहा ना, जे कितने तुसी ओदी खबर सुनोगे ना तो थोड़े जख्मी दिल उते ना थोड़ी बहुत नहीं बहुत वड्डी ना मलम जी लगूगी। जरा एक बार निगाह मार के तो देखो। जिम्मी ते सिरे दे तलाक दे पर क्यों शन्नू आंटी क्या सी ना मैं तानू थोड़े जख्मी दिल उत्ते बहुत कैंट जी मलम लगूगी। तुसी आ सोचो कि माही ने सीरत नू एक वार किया ते सीरत चाटी मान गी। बाय गॉड सच्ची मिंटी है तू ता आज कई दिन बाद ना कोई चज दी खबर सुनाई है। तू ता मेरे मचदे कलेजे नू ना ठंड पहुंचाती। बस मैं ता इन्ना ही कहांगी कि स्वाद ही लिया था। मिंटी कितने तू उन्हें ये तो नहीं दस्या कि मैं भी तेरे ना मिली हुई हाँ। ओहो पार्टनर तुसी कितना दिया गल्ला कर दियो। तुसी ना बेफिक्र हो मैं ना कभी सपने च भी नहीं सोच सकती कि मैं थोड़ा ना ना लवांगी। तुसी टेंशन ना लो तुसी मेरी आंटी पार्टनर ते गुरु जी भी हो। इस करके ना तुसी आ गल दी ना मासा भी टेंशन नहीं लैनी बेफिक्र हो तुसी। चल इंज कर आ फटाफट ना जिम्मी तक खबर पहुँचा दे ताकि वो सीरत साड़ी जिंदगी च दफा हो जाए। आंटी जी सीरत ना दा कंडा ना निकलिया समझो। जिस घड़ी दा मैनू इंतजार सी फाइनली वो घड़ी आ गई है। हुण मैनू वक्त जाया ना करदे हुए सारे काम जल्दी जल्दी कर लेने चाहिए ने। इधर तो कोई होर ही सीन क्रिएट हो जा रहा है। शुक्र है मैं टाइम पे पहुंच गई। चल मिंटिए हुन जाके ना वड्डा जा स्यापा पा दे। अब की गल जीजू खैर ता है? आज तो तुसी बड़ी तैयारियां शियारियां खिची हुई है। आज कोई खास दिन है? जीजू मेनू ना सीरत ने लेटर दिता सी ते उन्हें क्या सी तानू देन लई। सीरत ने भी खत लिखया यार की कोइंसिडेंस है। थैंक यू। मैनू ना इत्थों निकलना चाहिए कि तेरे सारा स्यापा ना मेरे गल ना पै जाए। जीजू ठीक है फिर मैं चलती हाँ मैनू ना थोड़ा जा काम है। चंगा डिवोर्स पेपर सीरत ने डिवोर्स पेपर भेजे? नहीं नहीं मैं तो यकीन ही नहीं हो रहा। वो तो कहती सी कि वो मेरे तो विछड़ के रह ही नहीं पाएगी। इदा किदा कर सकती है? अपा पिछले कुछ दिनों तो कितने करीब आ गए सी फिर डिवोर्स पेपर क्यों भेजे सीरत ने? उन्हें इन्ना कुछ किया मेरे लिए तो यकीन ही नहीं आ रहा। नहीं मैनू जाके सीरत नाल गल करनी चाहिए। की पता वो सचमुच मेरे तो तलाक लेना चाहती होए। की पता वो मेरे नाल अपना बनन दा नाटक करती पई होए। ते यह सारा कुछ नाटक सी। जब उन्हें यह वेख्या कि मेरा करियर मेरा रुतबा सारा खत्म हो रहा है तो अता यह सोचती होनी है कि फिर की फायदा मेला रह के। मैंने सीरत तो आ उम्मीद नहीं सी। कोई नहीं सीरत मेरा डाउनफॉल आंदा ही तेरा रंग बदल गया ना। सीरत मैंने इस चीज़ का अफसोस नहीं होएगा बिल्कुल भी। पर एक टाइम च तेनों अफसोस जरूर होएगा। तेनों तलाक चाहिए ना सीरत? मैं तेनों तलाक दवांगा। मैं जरूर दवांगा तलाक सीरत। भावें मेरे तो मेरा रुतबा मेरा करियर सारा कुछ छिन गया है पर मेरा एटीट्यूड
ते मेरी सेल्फ रिस्पेक्ट मेरे कोल है ते हमेशा रहेगी। कोई नहीं सीरत, जे मैं तेनू तलाक दवांगा ना ते तेनू सबक सिखा के दवांगा ताकि तेरी जिहियां औरतां नू सबक मिले कि किसे नाल बुरा करन वालियां दा की हाल हुंदा है। जेडी मैं कदों का इस दिन का इंतजार कर रही सी, मैं वो दिन किवें भुल सकती हाँ। तू मेरे दिलों दिमाग उत्ते कदों का छाया होया है, मैं तेरे तो दूर रहने बारे सोच भी नहीं सकती। मैनू पता है तुसी मेरे तो गुस्सा हो, पर की करा, तानू पान दे लई मैनू सारा कुछ करना पिया। कहिंदे ने किसे नू पान लई जो भी करना पए वो जायज़ है, पर तुसी एक वार मैनू अपना लो, उस तो बाद जो तुसी कहोगे वो मैं करन नू तैयार हाँ। मैनू पता है कि तुसी बहुत परेशान हो, पर तुसी टेंशन ना लो, अज तो बाद तुसी अपना अपनी परेशानी मैनू दे दियो, फिर वेखो मैं तुहाडे लई की तो की कर जानी हाँ। सिर्फ मैनू एक वार मुहब्बत दियां नज़रां ना वेखो जेड़ी, मैं बुरी हाँ पर इन्नी बुरी भी नहीं कि तुहाडा बुरा लोचदी रवां। बस एक बार तुसी मैनू अपनी आगोश च लै लो, मैनू पूरा यकीन है कि तुसी मैनू माफ कर दोगे। आ नाटक जे की कही जा रही है, कदे डिवोर्स पेपर ते कदी आ चलित्र, नाटक करन दी ना लोड़ ने। मैं जानती हाँ जेडी तानू सीरत ते गुस्सा होना है क्योंकि उन्हें आना सी पर उन्हें मैनू भेजता। जेड़ी सीरत मिडल क्लास कुड़ी है वो तुहाडे प्यार दे काबिल नहीं, तुहाडे प्यार दे काबिल मैं हाँ माही चीमा। तेरी इत्थे आण दी हिम्मत किवें होई माही? तो पहले मैं अपना आपा खो दां, दफा हो जा इत्थों, मैं तेरी शक्ल भी देखना नहीं चाहता, समझ लगी तैनू? एक मिनट, एक मिनट, तू इत्थे किवें आई? किन्ने कहा तेनू आने? सीरत ने दस? यस। यानी कि उस दिन जो कुछ भी होया वो सारा कुछ नाटक सी, यानी कि तू और सीरत मेरे नाल साजिश कर रहे हो, आ सारा कुछ तुहाडा प्लान सी ते आज भी प्लानिंग कर रहा है? नहीं जेडी, ये सारा कुछ सीरत ने कीता है, मैं तो बस जिद्दा वो कह रही सी उवें कर रही सी, नाले उन्हें मैनू वादा भी कीता है कि आज दी रात वो तानू मैं ना शेयर करूंगी। जेडी कोई मिठाई नहीं है कि जेड़ा हर कोई शेयर करते रहेगा उन्हें। तू सोच भी कहने लगा माही कि तू मेरे नाल इतना कुछ कर जाएंगी ते मैं तेनू इन्नी इजीली माफ कर दांगा? किन्नी ओवर कॉन्फिडेंट है तू। इश्क दा जनून प्यार च पता नहीं की करवा दिंदा है। जेडी थिएटर क्लास तो ही मैं तुहाडे नाल प्यार करदी हां, तुसी मेरा पहला ते आखरी प्यार हो। मैं बड़े मान नाल तुहानू प्रपोज कीता सी पर तुसी बड़ी संगदिली नाल मेरे प्यार नू रिजेक्ट करता, ते उस तो बाद वो सीरत मिडिल क्लास कुड़ी ना तुसी व्याह करा लिया, फिर फिल्मा च प्रमोशन च हर जगह तुसी फुटेज खान लग गए ते मैनू एक पपेट की तरह इस्तेमाल किया। दस मैं की कर दी? बस आ सारा कुछ मैं उदे करके किया। हाँ मैं ही तेरी ड्रिंक च कुछ मिलाया सी, मैं ही तेरे खिलाफ एक फैन खड़ा किया सी ताकि ताकि तेनू एहसास दवा सकां कि तू जो कुछ किया सब गलत किया। शनू आंटी, शनू आंटी, की होया मिंटी? आ वेखू। बस आ सारा कुछ मैं उदे करके किया, पर उस दिन ड्रिंक च भी मैं ही तुहाडे ड्रिंक च वो सारा कुछ मिलाया सी। की पौंकी जा रही है, इहदे मूंह ते ना चीकू पाओ जाके, ऐ ना सानू दोवां नू मरवा देगी। किवें रोका इहनू? मैनू नहीं पता कि मैं रोका,
पर इन्हू ना जल्दी तो जल्दी सू रोकना पैना है, नहीं तो है ना साढ़े दोवों देना सारे राज खोल देगी। एक तो पागल आ नहीं पता चल रहा कि यदि ना कोई लाइव रिकॉर्डिंग कर रहा है। इस वीडियो में कौन कौन देख रहा होएगा? आंटी जी सारा ना सोशल मीडिया वेखता पे है, जो जो जे डी जीजू फॉलो करते हैं ना उन्हें सारे वेखते पे है। मेरा मतलब जे डी जीजू के फैंस, क्योंकि आ ना लाइव चलता पे। ओहो चल चल छेती उन्होंने रोकना पेगा। हाँ जी छेती आओ। वेख अज मैं सब कुछ साफ दिलों मान लिया है, क्योंकि मैं हमेशा तेन दिलों ही चाहया है ते मैं तेनों पाना चाहनी हाँ। जेडी तुसी मैनू अपना लो, मैं सब कुछ ठीक कर दांगी, असी दोनों मिलके पूरी इंडस्ट्री ते राज करांगे। यू जस्ट नीड टू बी विद मी जेडी।